कोतवाली पुलिस व आबकारी टीम को मिली सफलता। कोतवाली पुलिस व आबकारी टीम की संयुक्त टीम का शराब तस्करों पर शिकंजा। चंडीगढ़ से लाई जा रही शराब पुलिस ने पकड़ी। पुलिस ने मौके से अवैध शराब की 25 पेटी बरामद की। करीब 2.5 लाख रुपए की शराब पुलिस ने की बरामद। देशी शराब को अंग्रेजी बोतलों में डालकर करते थे सप्लाई। पुलिस ने 4 अभियुक्तों को मौके से किया गिरफ्तार, एक फरार। पुलिस ने कार्यवाही करते हुए चारों आरोपियों को भेजा जेल। कोतवाली क्षेत्र के जट नगला रोड का मामला। देखिए, माननीय चुनाव आयोग के निर्देशों के अनुक्रम में जनपद मुजफ्फरनगर की आबकारी और पुलिस हमारी संयुक्त टीम में लगातार लगी है और लगातार उस पर कार्रवाई हो रही थी। तो हमको एक सूचना मिली थी कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो सोनीपत हरियाणा का एक एरिया है, वहाँ से शराब को पलटी करके या अन्य को फोर्ज करके ये लोग लेके आ रहे हैं। तो उसी सूचना पे हमने वो साहब और अपने आनंद जी इसको हैं, उनको कहा कि रात के टाइम में हमें ये लोग आ रहे हैं। तो ये गाड़ी नंबर मिला था, तो इसको मुजफ्फरनगर में उस जगह पे जहां ये लोग इसको स्टोर करना चाहते थे वहां से ये पकड़ा गया। ये मैं आपको इस के विषय में एक चीज़ और वाजे कर दूं कि इलेक्शन के दौरान किसी भी के द्वारा यदि इस तरह की कार्रवाइयाँ अगर कहीं से की जा रही हैं या किसी के द्वारा किसी ग्रुप को इस तरह के ऑर्डर दिए जा रहे हैं, तो वो हमारी जद में है कि ये सूचना के आधार पर ये कार्रवाई की गई है। क्योंकि एसओजी और आबकारी लगातार जिन लोगों पे शंका या शुबा होता है, उसमें आप लोगों में से भी कुछ लोग हैं जो हमें ये सूचना देते हैं। वो सूचना के आधार पर ये सूचना कल्टीवेट की जाती है और टीमें अपने डेस्टिनेशन पहुँचती है और कार्रवाई करते हैं। ये उसी का सबूत है। और इसी के साथ जो हम लोगों को कुछ और ऐसी सूचना मिली है कि वो जो सोनीपत में लोग इस तरह का कृत्य कर रहे हैं, तो हम पुलिस और आबकारी विभाग, हम एसएसपी साहब से अनुरोध करेंगे कि वहां जाकर भी उन लोगों को ही पकड़ें, ताकि इनका अगर कोई और ग्रुप हो जो जनपद मुजफ्फरनगर या जनपद मुजफ्फरनगर के आसपास के जनपदों में भी होंगे, हम उनको भी पकड़ें और कार्रवाई करें। किसी तरह के कैंडिडेट को सर ये सप्लाई कर रहे थे, क्या मामला मतलब पूरा? तो इस बात से इनकार नहीं किया जाता, क्योंकि अभी तक हमें ऐसी कोई सूचना नहीं है कि ये कैसी कैंडिडेट को दे रहे थे। हमें ये था कि इनके द्वारा जो कन्वर्सेशन हो रहा था, जो सर्विलांस को पता लगा कि इसके द्वारा इन शराब का ऑर्डर दिया जा रहा है और वहाँ से वो लेके आ रहे हैं। तो वो लेके आकर के हमने इसी को इंतजार करके कि ये कहाँ लेकर जाता है, तो उस जगह पे जहाँ इन्हें स्टोर करा था वहाँ पकड़ा गया। अभी इस तरह की कोई सूचना हमें नहीं मिली है। ठेके पे सप्लाई की उन्होंने? नहीं, ठेके की इसका कोई सूचना नहीं है, ना ठेके पे है। क्योंकि जो शराब ये हमने तनकी करी गई है, ये लो स्ट्रेंथ की है, तो ठेके का तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ये फेक है और फोर्स्ड है। ये शराब तस्कर जो है तो सरकारी रहते हैं, वो माफिया हो या जो बाहर से हरियाणा मार कर लेकर आते हो। लेकिन चुनाव के टाइम पे ही आपका सर्विलांस इतना जल्दी क्यों काम करता है? आपको अगर दो कि इस पिछले चुनाव के दौरान के अलावा भी जनपद मुजफ्फरनगर में इतने माफिया और जिनको पड़े कार्रवाई की गई है, शायद पहले इस तरह की कार्रवाई नहीं हुई है। और इसका एक सीधा सा रिफ्लेक्शन है कि जनपद मुजफ्फरनगर का राजस्व जो पिछले 2-2.5 सालों में 25% नहीं 35% ज़्यादा हो चुका है, तो उन कार्रवाई करके ही उनको रोका गया और परिणति आपको राजस्व दिखाई दे रही है। थैंक यू।